بسم الله الرحمن الرحيم عبد المنان راسخ صاحب حفظه الله السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على من لا نبي بعده اللهم يا معلم آدم علمني ويا مفهم سليمان فهمني أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ بِأَحْسَنِ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ حضرات جی بکار اللہ تبارک و تعالی دی توفیق دے نال ساڈی اے سہ روزہ سیرت النبی کانفرنس اصلاحی تربیتی فکری منہجی اور مسلکی تاریخ ساز کانفرنس ہے. خواہش تو یہ ہوئی سی کہ مسلک اور منہج دے بارے اور حقانیت مسلک اہل حدیث دے بارے چند گزارشات میں تواڈے پیش خدمت کردا. بیٹے آواز ذرا سادی کرو, ڈبلنگ نہ ہو. لیکن عامر صدیقی صاحب حفظہ اللہ نے فرمایا کہ شیخانہ ہر دوسرا تیسرا بندہ پریشان ہے, تے پریشانیاں کوئی جڑ تو مکان دی کوشش کرو. تو انشاءاللہ الرحمن بڑے ہی اختصار دے نال پریشانیاں دے خاتمے دے حوالے دے نال ایک منفرد موضوع میں تواڈے پیش خدمت کرنا ہے. آمد و رفت دا سلسلہ بند کر دیو, ہم تن گوش ہو کے بیٹھو. مغفرت ہے, رحمت ہے, قبولیت ہے, اور ہر طرف رحمت دے فرشتے ہی فرشتے نے. بیٹھ جاؤ اڑے ساتھی, آ جا رہنا بیٹا, بیٹھ جاؤ. امام بخاری رحمہ اللہ نے صحیح البخاری چ ایک روایت نو نقل فرمایا ہے کہ رسول پاک علیہ السلام دے صحابی احد دے میدان اندر دشمن دی طرف بڑی تیزی دے نال لپک رہے سن. سیابا نے کہا بھی پیچھے ہو جاؤ, اگلے دشمن ہے, تھانوں کوئی پریشانی نہیں, تھانوں کوئی ڈر نہیں, کی وجہ ہے کہ دشمن وال ہی دوڑ دے جا رہے ہو؟ توجہ. اس صحابی نے فرمایا انی اجدو ریح الجنتی دون احد, مینو پیچھے نہ کرو نہ میں پیچھے ہونا ہے, مینو احد دے دامن چوں اللہ دی جنت دی خوشبو آ رہی ہے. صحیح البخاری دی اس روایت تو پتہ چلیا کہ جنت دی خوشبو اللہ دنیا تے بھی عطا کردے نے. مل کے بولو اللہ جنت دی خوشبو دنیا تے بھی عطا, ادھے تے بولو. مینو ہی بہتے جواب دیو کہ ہے ہی تھوڑے ہو. جنہیں مرن تو پہلے پہلے جنت دی خوشبو لینی ہے, وقت میرے کو بہت تھوڑا ہے. بولتے رہو گے تو انشاءاللہ بات سمجھ آئے گی. جڑا چند ہے نا کہ مرن تو پہلے اللہ مینوں جنت دی خوشبو دی پہلی کس دوے, جنت دی ہوا دا چونکا دوے, او ذرا لازمی بولنے تے جڑا موڈ کوئی نہیں ہو پاویں چپ رہے. مل کے بولو اللہ دنیا تے جنت دی خوشبو دی پہلی کس عطا کر دے. دوسری حدیث امام بخاری رحمہ اللہ, ذکر البخاری ھذا الحدیث فی اربعۃ مواضع. طلبہ توجہ فرمانا, امام بخاری نے کتاب الایمان اندر دو جگہ دے اس روایت نو ذکر کیتا ہے, ایک کتاب الادب اندر اور کتاب الاقراء اندر.
रसूल रहमत अलैहिस्सलाम ने फरमाया एक है हलावतुल ईमान, ईमान दी मिठास। अल्लाह तबारक व तआला अपने मोमन मुहद मुसलमान बंदे नू जन्नत दी खुशबू भी देंदे ने, ते सारे बोलो मिल के बोलो अल्लाह ईमान दी मिठास भी अता फरमांदे। इमाम मुस्लिम रहमतुल्लाह ने किताबुल ईमान हज़रत अब्बास तो एक रवायत नू नकल फरमाया ज़ाक तअमल ईमान मन रज़िया बिल्लाह रब्बा व बिल इस्लाम दीना व बि मुहम्मद नबिया। कई खुश नसीब ऐसे ने जड़े अल्लाह नाल इन्ना प्यार करते ने, उसके रसूल नाल इन्ना प्यार करते ने, इस्लाम नाल इन्ना प्यार करते ने कि अल्लाह पाक उन्होंने ईमान का जायका भी अता फरमाता है। किन्निया चीज़ा हो गई? तीन। किन्निया हो गई? सारे बोलो हूँ ना बोले तो छे हो जानिया जी। किन्निया हो गई? चौथी बात आओ जामे तिरमजी खोल के पढ़िए। इमाम तिरमिज़ी रहमतुल्लाह ने इस रवायत को नकल फरमाया कि रसूल पाक अलैहिस्सलाम ने एक दफ़ा हज़रत अबी हुरैरा का हथ पकड़िया फअख़ज़ बियदी फअद्दा ख़म्सा। मेरा हथ फड़ के नबी पाक ने पंज गल्लां कीतियां। वल ऊला पहली बात आपने फरमाया इत्तक़िल महारिमा। तलबा तवज्जो तकुन अबदन्नास। जिहड़ा बंदा हराम करदा चीज़ां नूं छड़ दिंदा है ना, अल्लाह पाक उन्हों इस कायनात की सब नालों उच्ची डिग्री इबादत की आला डिग्री अल्लाह पाक उस बंदे नूं अता फरमा देंदे। चार बातां हो गई ने। ओ मेरे बेटा, पर सिर्फ स्कूल का ही मैट्रिक ना करो यार, कोई इबादत च भी मैट्रिक करो, कोई इबादत च भी एफ ए करो यार, कोई इबादत च भी बी ए करो यार, कोई इबादत भी मास्टर डिग्री हासिल करो। ओ बच्चे ओ कोई इबादत भी एम फिल करो यार, कोई इबादत भी पी एच डी की डिग्री हासिल करो। सब नालों महंगी और सब नालों कीमती डिग्री उस नौजवान दे कोल है, उस बुजुर्ग दे कोल है जिसने इबादत अंदर पी एच डी की है, जिहड़ा इबादत अंदर एम फिल करना चाहता है, इबादत अंदर मास्टर की डिग्री हासिल करना चाहता है। फिर जदों इंसान ईमान की आला डिग्री इबादत की आला डिग्री हासिल करता है, फिर अल्लाह ईमान का जायका भी देंदे ने, ईमान की मिठास भी देंदे ने, ते जन्नत की खुशबू भी अदा करते ने। लो जी मैं सच्चे दिलों दुआ करना, दिलों आमीन कह छड़िया जे अल्लाह सानू ये चारे कमालात हासिल करन दी तौफीक अता फरमा। सारे नहीं बोले यार, अल्लाह ये चारों कमालात हासिल करन दी तौफीक अता फरमा। अच्छा मैं तुहाडी पंजाबी जबान च दुआ करना, पूरा मिश्रा सुन के ना बड़ी मुहब्बत ना झूम के तुसी आमीन कहना है। एक साथी ने चिट लिखी है शेख साहब तीन साल हो गए ने तुसी फलाने शेर नहीं सुनाए, वक्त बहुत थोड़ा है, बाकी मैं कोशिश करांगा अगर वो आ गए, लेकिन हुण एक मैं दुआ करना समझ आए तो तुसी आमीन कहना है। अल्लाह इबादत दे करीब कर दे, अल्लाह इबादत दे करीब कर दे, ईमान दी मिठास तू नसीब कर दे। साढ़े कोल एहो जिहा कमाल कोई ना, आमिना दे लाल जिहा लाल कोई ना। अल्लाह पाक जन्नत दी खुशबू भी देंदा है, ईमान दी मिठास भी देंदा है, ईमान दा जायका भी देंदा है, और इबादत दी सब नालों आला डिग्री भी अल्लाह अता करदे ने किनू। अच्छा तवज्जो रखना, यह जन्नत की खुशबू मिलती है, साड़ी सिर्फ इधर तवज्जो नहीं, ईमानदार ने दस्यो माशाल्लाह वअंतुम अलूफ हज़ारों की तादाद में आप बैठे हुए हो। सच बोलिया जे हुण दी घड़ी तो पहले तुहाडे चों किन्ने बंदे ने हाथ नहीं चुकना, इशारा नहीं करना, बोलना नहीं, सिर्फ सोचना है। मेरे समेत तुहाडे चों किन्ने बंदे ने जिहड़े रो रो के रातों नूं उठ के दुआ करदे ने मालका मरते जाना ही है, तो जन्नत जान तो पहले जन्नत की खुशबू ही चखा दे। अल्लाह ही मान की मिठास ही दे दे, अल्लाह ही मान का जायका ही दे दे। मेरे प्यारे भाईओ, अल्लाह पा के दुनिया से अता करता है। तुहानू पता है हज़रत यूसुफ का काफिला अजे चलिया नहीं सी, किथे मिसर किथे कनान, ते बाबा जी यकूब ने की फरमाया सी, इन्नी लाजी दुरी हा यूसुफा लौलान तो फनी धो। पुत
उतरो जो कितने ये ना ना कहो कि बाबा बह गया है तो मैं ना जी यूसुफ की खुशबू आ रही है और बाप न गाला कढ़ना है बाप न घूर के देना बदबख्ता। रसूले पाक अलैहि सलाम ने जो मिराज होया मैं मुसनद अहमद अंदर ए हसन दर्जे की रवायत पढ़ी आप फरमाते ने अतत अलैया राइहतुन तय्यबा कुल्तु मा हाज़िही अर्राइहा तय्यबा। मिराज के मौके पर मैनू बड़ी स्पेशल बड़ी खूबसूरत बड़ी मुनफरद जी खुशबू आई तो मैं पूछा खुशबू कड़ी है जे तफसील नाल हदीस सुनावांगा बात लंबी हो जाएगी। हुण यकीनन तुहाडे दिलां च ये शौक ते पैदा हो चुकी है ना कि जन्नत की खुशबू भी लैनी है ईमान की मिठास भी लैनी है ईमान का जायका भी लैना है और इबादत की आला डिग्री भी इंशाल्लाह असी हासिल। लो जी जिहड़ा बंदा चार किस्म के हराम छड़ जाए ना किन्ने किस्म के हराम अल्लाह फरमाते ने इबादत अंदर पी एच डी की डिग्री भी दे देंगे ईमान का जायका भी दे देंगे ईमान का हलावा भी दे देंगे तो जन्नत की खुशबू की पहली किस्त असी दुनिया से अता फरमा देंगे। हलावा आंदे ने मिठास नू किनू अल्लाह तुहानू उमरा कराए ओए सारे ना आमीन कह दिओ कि तुर ना जाओ। 15 दिन पहले मेरी गालबन वापसी हुई है बड़ा दिल खुश है पहले मैं अक्तूबर च वापस आया सब बड़े हालात तकलीफ दे सन हुण तकरीबन 65 मिनल में 65% आबादी है 5 नमाजा हो रही ने उमरे हो रहे ने यार एक दुआ करो हाँ जे मैं हम दुआ करा नहीं लगा ना सीने ठंड पाओ चाचा जी बह जाओ चाचा जी बह जाओ। अल्लाह सुनिया करोना साजिश तद भी व इनकान हकीका हकीकत तद भी साजिश तद भी हकीकत तद भी मालका करोना जिथों आया इन उत्थे दफन करके अल्लाह मक्के दियाँ रौनकां बहाल फरमा दे। इंज नहीं अल्लाह मदीने दियाँ रौनकां बहाल फरमा दे। अल्लाह की कसम है दिल अंदर बड़ी तकलीफ है 17 मई तक फ्लैटा बंद रमजान अंदर बजाहर उम्र दे कोई चांसेस नहीं सारे मेरे जैसे गुनाहगार नहीं जी आए मैं नेको कार चेहरे भी देख रहा तड़प के आमिन कह दे अल्लाह इस रमजान अंदर साढ़े लिए उम्र दे असबाब पैदा फरमा दे। अल्लाह पाक हज दे असबाब पैदा फरमा दे। कोई ऐसा करम कमा मौला पड़ा एक ते लख बना मौला वीजे लैके खलील दे ढेरे दे लोकी जांदे ने चार च फेरे दे ते बाबा नशे ने उथे सुबह सवेरे दे साड़ी फेर फ्लैट उड़ा मौला। कोई ऐसा करम कमा मौला बड़ा एक ते लख बना मौला एडियो पेप्सी कोले किस कम दे मंगा टूटियां कूलर जम जम दे ए मेरे वग दे हंजो ता थम दे हरम पौड़ियां फेर चढ़ा मौला। छड़े मस्जिद नबी मिनारे ने तेरिया रहमत बाजू खलारे ने ते जिथे थावा मलिया नबी प्यारे ने उथे कमलिया वांग रुला मौला। आइए लोग अल्लाह पाक जन्न की खुशबू भी अता करदा ईमान की मिठास भी अता करदा ईमान का जायका भी अता करदा मेरा अल्लाह इबादत के अंदर सब नालों आला डिग्री अता करदा जिहड़ा बंदा चार हराम छड़े मिलके बोलो किन्ने फिर बोलो अगर चाहना अल्लाह पाक तेरिया परेशानियां खत्म कर दे जड़ा तो खत्म कर दे चार हराम छड़ दे अल्लाह पाक तेरिया परेशानियां खत्म करेगा एहो जिहा खत्म करेगा तेनों हुल्ले मिलणगे जन्नत दियां खुशबूआं दे। यार तुसीं सुणदे नहीं जे तुहाडा ते मैनू नहीं पता मैनू हर दूसरे तीसरे दिन टैलीफोन आंदा ते लोग पता की आंदे ने शेख साहब जी तुसीं दस्सिया सी कि तज्जद वेले उठ के ना फलाना जिक्र पढ़ना है ते मैं शुरू कीता है ते किसे वेले खुशबू दा एहो जिहा झोंका कोलों गुजरदा खुदा दी कसम शेख साहब एहो जिही खुशबू कदी सूंघी नहीं। ओ जदों आंसू बहाना ना तन्हाई दी अंदर खलवत दी अंदर ओ मिठास बड़े जड़े आंसू तेरियां निगाहां चों गिरदे ने उन्हां दा जायका उन्हां दी लज्जत उन्हां दी तुमानीनत उन्हां दी रूहानीयत अल्फाज अंदर बयान नहीं हो सकती तड़प के आमिन कह दियो अल्लाह ईमान दी मिठास नसीब फरमा।
फरमाया मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ अंसा व हुवा मोमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा व लनजज़ियन्नहुम अजरहुम बि अहसनि मा कानू यअमलून। चाहना अल्लाह जन्नत दी खुशबू दे। आइदा मेरा वाव जड़े तलबा बुखारी जो फाल हो रहे ने बिलखसूस उन्हां वास्ते अपने सामीन मुस्तमीन वास्ते सुनो लोगो जो मैं पैगाम लैके फैसलाबाद तो आया। जे चाहना अल्लाह जन्नत दी खुशबू दी पहली किस्त तां करे सब तो पहला हराम एवे जुबान दा हराम छड़ दे, जुबान दा हराम छड़ दे। अल्लाह की कसम जिन्हों जुबान दा हराम लग जाए वह परेशानियां तो नहीं जे बचदा, वह वीरानियां तो नहीं जे बचदा, वह बर्बादियां तो नहीं जे बचदा। माफ करे जे हर दूसरे मुसलमान नु जुबान दा हराम लग गया है, जुबान चो गीबतां करदा है, जुबान चो चुगलियां करदा है, जुबान चो गंदियां गालां करदा है, जुबान चो इज्जत वाले लोगां ते तोहमतां लांदा है। मैं तरला मारना मेरे वीर है जुबान दा हराम छड़ दे, रब दी कसम है बीमारी बड़ी आम है। सामने आके कहणगे इधर वेखियो शेख साहब, हजरत साहब, चाई साहब, क्या बात है, दो कदम पिछे बदजुबानी, मुंह ते आके तारीफां, मुंह ते आके सिफतां, और खुदा दी कसम है 10 फुट दे फासले चो एदी जुबान चो इन्नी गंदी बो आउंदी है जेड़ी बो गटर चो भी नहीं आउंदी। भरा भरा दे बारे गीबत कर रही है, जमाती जमाती दी गीबत कर रही है, माफ करना उस्ताद शगिरद दी गीबत कर रही है, शगिरद अपने उस्ताद दी गीबत कर रही है। कोई छोटा बड़ा जुबान दे शर्तों महफूज नहीं। मैं तेनूं रब दा वास्ता दे के कहना, गीबत ना कर, चुगली ना कर, तोहमतबाजी ना कर, गंदी गाली ना निकाल। तेरा रब पुकार पुकार के कह रहे हैं बंदिया कम ते हिम्मत वाला है, ऐ जबान दा जिहड़ा हराम लग गया ही ना, गंद लग गया ही ना, जिनी देर तक चुगली ना करे, गीबत ना करे, गलत रिमार्क्स ना दवे, किरदार कुशी ना करे, इज्जत ते हमला ना करे, उन्नी देर तक तेनू सुकून नहीं मिलता। जबान दे हराम तो तौबा करना तेरा काम है। जन्नत दी खुशबू दी पहली किस्त तेनू दुनिया ते अता कर देना मैं रब्बुल आलमीन दा काम है। हारो बंदा परेशान जी, अल्लाह की कसम जिहड़ा लोगों दियां गीबतां करदा, जिहड़ा लोगों दियां किरदार कुशियां करदा, नबी पाक ने फरमाया सब नालों वड्डा सूदखोर बंदा होवे इन्ना अरबर रिबा, सब नालों वड्डा सूदखोर वह बंदा जिहड़ा कंड पिछे किसी की गीबत करदा है। फरमाया मैं मेराज दी रात नूं वेख्या इन्हां दे तांबियां दे नखल ने यखमी छूना वजूहाहुम व सुदूराहुम, अपने सीनियां नूं भी लहूलुहान कर रहे ने, अपने चेहरियां नूं भी लहूलुहान कर रहे ने। अल्लज़ीन यक़ऊन फी आराज़िन्नास, लोगों इज्जतां ते हमल कर हमले करने वाले, नमाज़ां बर्बाद हो गई, हज बर्बाद हो गया, उम्रे बर्बाद हो गया है। लोगो जुबान दे हराम तो जड़ा तौबा करे अल्लाह ईमान दी मिठास अता करदा जे, जन्नत दी खुशबू अता करदा जे, ईमान दा ज़ायका अल्लाह अता करदा जे, इबादत दी आला डिग्री अल्लाह अता करदा जे। सुनो मैं दूसरे हराम दा तज़किरा करा, फरमाया मन अमिला सालिहम मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मोमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा व लनजज़ियन्नहुम अजरहुम बि अहसनि मा कानू यअमलून। मैं दुआ करना जिवे माशाल्लाह पहली आमीन किया जे ना, इंजी जरा बहार आनी चाहिए। अल्लाह तू इबादत दे करीब कर दे, ईमान दी मिठास तू नसीब कर दे, साडे कोल एहो जै अमाल कोई ना, आमिना दे लाल जिया लाल कोई ना। आइए जे जन्नत दी खुशबू लैनी है ते दूसरा हराम सुनो मेरे तलबा जो मैं पैगाम देना चाहना, जुबान दा हराम छड़िए ते अल्लाह पाक फिर खुशियां वाली जिंदगी देंदा है। दूसरा हराम है अखां दे हराम तो बाद आ जा, अखां दे हराम तो बाद आ जा। अल्लाह दी कसम है जिस बंदे दियां अखां नूं हराम लग गया, फेसबुक दा हराम लग गया, यूट्यूब दा हराम लग गया, अखबार दे फोटो वे फोटो वेंदा हराम लग गया, बाजारां च हराम लग गया, गैर महरम औरतां नूं वेंदा ते लज्जत लैंदा, सुकून लैंदा, दिल नूं तसकीन पहुंचांदा है। अल्लाह दी कसम है उस बंदे नूं ईमान दी मिठास नहीं जे मिलदे। मैं सही मुस्लिम दी इक रवायत पढ़ के सुनानी चाहना, फरमाया अल आईनानी ज़िनाहुमा अन्नज़र, जिहड़ा नौजवान किसे गैर महरम औरत वल बार बार वेंदा है नबी पाक फरमांदे ने अपनियां अखां दा ज़िना करदा है।
यार मैं कोई गल नहीं करता, ना मैं मुफ्ती, ना मैं आलिम, ना मैं अल्लामा, ना मैं खतीब, अल्लाह की कसम सिर्फ एक दर्द दिल जो नगर नगर गली गली में पहुंचाना चाहना। मैं तुहाडे को सवाल करना चाहना, जवाब लेना चाहना, मैनू ईमानदारी दे नाल यक जुबान होके मैनू बोल के दसना। नबी पाक ने फरमाया कुरान आंदा है जिहड़ा गीबत हो रहा है मुर्दार खांदा है, मुर्दार खांदा है, हराम खांदा है। ईमानदारी नाल मैनू बोल के दस, जिहड़ा बंदा सुबह भी मुर्दार खाए, दोपहर भी मुर्दार खाए, शाम भी मुर्दार खाए, हर छोटे बड़े का मुर्दार खाए, रिश्तेदार का मुर्दार खाए, मौलवियों का मुर्दार खाए, सियासतदानों का मुर्दार खाए, अपने पैगंबरों का मुर्दार खाए, बोल के दस जिहड़ा दिन रात मुर्दार खाए उन्हें जन्नत की खुशबू मिलती, ईमान की मिठास मिलती, ईमान का सहका मिलता। अपने पैरों से तू आप कुहाड़ा मारे, तेरी जबान तेरे लगाम अंदर नहीं, ते जिनू अखां दा जिना लग जाए ऐ शैतानी चरखा है, इनू ठत्ती ठत्ती लाक ला के कभी फेसबुक के खिलाफ तां वेंदा, कभी यूट्यूब के खिलाफ तां वेंदा, कभी जुगतबाजां दे प्रोग्राम वेंदा। कभी तेरे दिल च ख्याल आया फेसबुक वेंदिया वेंदिया किसी गैर मरम का फोटो आ गया तो मैं अगे अंगूठा कर लां? जिनू अखां दा जिना लग जाए उस बंदे नू जन्नत दा खुशबू नहीं जे मिलती। काश मेरे को वक्त हुंदा, मैं हाफिज़ इब्ने कय्यम दिया जवाबुल काफी पढ़ के सुनांदा, तरीकुल हिजरा तैन पढ़ के सुनांदा, मिदारजुस सालिकीन पढ़ के सुनांदा। हाफ साहब ने अंबार लगा दिते ने, हाफ साहब फरमांदे ने जिहड़ा बंदा 40 दिन, उच्ची बोलो किन्ने दिन, अद्धे बोले हो किन्ने दिन, जिहड़ा बंदा 40 दिन अपनियां अखां ते पैरां मजबूत कर लवे, हया पैदा कर लवे, 41वां दिन बाद च आउंदा है अल्लाह पाक उहदे दिल अंदर बशीरत भी पैदा कर देंदा, ईमान दा नूर भी पैदा कर देंदा, ते अल्लाह पाक उहनूं जन्नत दी खुशबू भी अता कर देंदे ने। मन अमिला सालिहम मिन ज़िकरिन औ उन्था व हुवा मुमिनुन फलनुहयियन्नहु हयातन तय्यिबा व लनजज़ियन्नहुम अजरहुम बि अहसनि मा कानू यअमलून। उची बोलो जुबान दा हराम करना, अखना हराम वेखना, फिर अल्लाह की अता करेगा? जन्नत दी खुशबू, ईमान दी मिठास, ईमान दा जायका। ते अल्लाह पाक तैनू PhD दी डिग्री देंगे इबादत दे अंदर, अल्लाह ये डिग्री सानू नसीब फरमा दे। तीसरा हराम सुन लो, जुबान दा हराम नहीं करना, अखना हराम नहीं वेखना, ते तीजी गल ए सारे बोलो कन्ना ना हराम सुनना। ओ भाई जे गीबत करना हराम है ते गीबत खोरा नू पालना भी हराम है। गीबत खोर छड़े नहीं रिपोर्टा लेंदा रहिंदा, फेर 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 इस फेर नू छुरी फेर, फेर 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 छुरी फेर। किथे याद आए मैनू पीर बदीउद्दीन राशदी रहमतुल्लाह अलैह, किसने कहा शाह जी आपके बारे में फलां बंदे ने ये बात कही है? पीर साहब फरमाने लगे बहुत बड़े जालिम हो, उन्हें तो नंबर टंगण वास्ते गल की थी। पीर साहब फरमाते बड़े जालिम आदमी हो, जी क्या हुआ? अब भाई उसने तो मुझे उठा के पत्थर मारा था, मुझे लगा नहीं था, तुम इतने जालिम हो तुमने वो उठा के पत्थर मुझे मार ही दिया है। मुहद्दिस नु किसी ने आख्या फलां तुहाडे बारे यह गल करदा, कह लगे मां वजह तो शैतान नु खैरा का, शैतान नु डाकिया तू ही लभा है। मन रफुलदान करने वालों आमिन बेशहर कहने वालों वसुलाई सदर दा प्यारा पैगंबर दा मसरून तरीका सीने ना लगाने वालों, मैं हाथ जोड़ के कहना जे रफुलदान सुन्नत है, आमिन बेशहर सुन्नत है, सीते दे हाथ बनना सुन्नत है, पैरों दे नाल पैर मिलाना सुन्नत है, ऐ मेरे पैगंबर दी सुन्नत नहीं? फरमाया कोई बंदा तेरे सामने अगर किसी की किरदार कुशी करता है उसकी जबान बंद तू कर दे, अल्लाह तेरे चेहरे तो जहन्नम की अग नू दूर फरमा देंगे। मैनू ना एक बच्चा आंदा शेख साहब साढ़े अब्बा जी ना तुहाडे पिछे जुमा पढ़ते ने फैसलाबाद कमालाबाद, तो अब्बा जी रात में सौन लगे ना चोरी चोरी ना इंडिया के गाने सुनते ने। चुटकला सुनाया तुहानू हसो, हसाउण ते तुहानू मैं आया, ये तो कीड़ा लग गया ना, मैं बोल नहीं सकता, अल्लाह की कसम है मेरे चो जुरत नहीं।
ਤੁਹਾਨੂੰ ਮੈਂ ਕਹਾਂ ਇਹਨਾਂ ਚੁਟਕਲਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਓ, ਇਸ ਸ਼ੁਕਤਬਾਜ਼ੀ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਓ, ਇਨ ਕਹਿਕਿਆਂ ਤੋਂ ਬਾਜ਼ ਆ ਜਾਓ। ਰੱਬ ਦੀ ਕਸਮ ਮੇਰੇ ਅੰਦਰ ਉਹ ਜੁਰਤ ਨਹੀਂ। ਬਸ ਮੈਨੂੰ ਕਦੀ ਕਦੀ ਹਜ਼ਰਤ ਉਮਰ ਬੜਾ ਯਾਦ ਆਉਂਦੇ ਨੇ, ਦੋ ਬੰਦੇ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਗੱਲਾਂ ਪੇ ਕਰਦੇ ਸਨ, ਕਹਿਕ ਕੇ ਨਹੀਂ ਸਨ ਲਗਾਉਂਦੇ। ਫਿਰ ਮੈਂ ਇੱਧਰ ਆਵਾਂ, ਇੱਧਰ ਆਓ ਬੇਟਾ, ਗੱਲ ਸੁਣ। ਮਨ ਅੰਤੁਮਾ ਵਾ ਮਿਲ ਅਈਨਾ ਅੰਤੁਮਾ, ਸਹੀ ਹੋਲ ਬੁਖਾਰੀ। ਕੌਣ ਤੂੰ, ਕਿੱਥੋਂ ਆਏ ਜੀ? ਨਹਿਨੂ ਮਿਨ ਅਹਲੀ ਤਾਇਫ, ਅਸੀਂ ਤਾਇਫ ਤੋਂ ਆਏ ਹਾਂ। ਫਰਮਾਇਆ ਜਿਵੇਂ ਤੁਸੀਂ ਮਸਜਿਦ ਦੇ ਅੰਦਰ ਉੱਚੀ ਉੱਚੀ ਗੱਲਾਂ ਪੇ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਹਿਕ ਕੇ ਨਹੀਂ, ਮਸਕਰੇ ਨਹੀਂ, ਚੁਟਕਲੇ ਨਹੀਂ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਗਾਣੇ ਨਹੀਂ, ਸਿਰਫ ਉੱਚੀ ਜ਼ਬਾਨ ਦੇ ਨਾਲ ਬੋਲ ਰਹੇ ਨੇ। ਫਰਮਾਇਆ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਤੇ ਮਦੀਨੇ 'ਚ ਮਹਿਮਾਨ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਤੇ ਮੈਂ ਉਮਰ ਦੁਰੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ, ਕੋੜੇ ਮਾਰ ਮਾਰ ਕੇ ਤੁਹਾਡੀ ਤਬੀਅਤ ਸਾਫ਼ ਕਰ ਦਿੰਦਾ। ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਅਗਲੀ ਉਹਦੀ ਗੱਲ ਸੁਣਿਓ, ਆਉਂਦੇ ਅੱਬਾ ਸਮਝਦਾ ਬੜਾ ਲੋਕੇ ਮੇਰੇ ਕੋਲੋਂ ਗਾਣੇ ਸੁਣਦਾ, ਉਹ ਸਮਝਦਾ ਅੱਬਾ ਕਿ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਲੱਗਦਾ ਅਤੇ ਅੱਬੇ ਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਮੈਂ ਇਹਦਾ ਵੀ ਅੱਬਾ ਵਾਂ। ਇਹ ਹਾਲਤ ਜੀ ਔਲਾਦ ਦੀ, ਤੂੰ ਹੱਥੀ ਇਹਨਾਂ ਨੂੰ ਬਗੈਰਤ ਬਣਾ ਰਿਹਾ। ਆ ਕਈ ਬੀਬੀਆਂ ਦੀਆਂ ਨੇ, ਪੁੱਤ ਨੂੰ ਦਮ ਕਰਦੇ ਹੋ, ਕਾਰੀ ਸਾਹਿਬ ਬੜੇ ਵਜ਼ੀਫੇ ਦੱਸਦੇ ਹੋ, ਕੋਈ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕਰਦੇ ਹੋ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਮਾਈਏ ਤੂੰ ਕਾਰਟੂਨ ਵਿਖਾ ਵਿਖਾ ਕੇ ਜਿਹੜਾ ਇਹਨੂੰ ਵਜ਼ੀਫਾ ਕਰਨਾ ਸੀ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੰਨਾਂ ਦਾ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਜਾ, ਇਮਾਨ ਦੀ ਮਿਠਾਸ ਲੈਣੀ ਹੋ, ਬੜੀ ਮਾਜ਼ਰਤ, ਬੜੀ ਮਾਜ਼ਰਤ। ਸੁਣਤਾ ਪੜ੍ਹ ਸਕਣਾ ਪੜ੍ਹ, ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹ। ਮੈਂ ਮੁਫਤੀ ਨਹੀਂ ਲੇਕਿਨ ਦਲਾਇਲ ਦੀ ਰੋਸ਼ਨੀ ਅੰਦਰ ਬਾਤ ਕਰਕੇ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦਾ। ਵਿਤਰ ਪੜ੍ਹ ਸਕਣਾ ਪੜ੍ਹ, ਨਹੀਂ ਪੜ੍ਹ ਸਕਦਾ ਨਾ ਪੜ੍ਹ। ਪੰਜ ਨਮਾਜ਼ਾਂ ਪੜ੍ਹ, ਹਰ ਨੇਕੀ ਕਰਨਾ ਫਰਜ਼ ਨਹੀਂ, ਹਰ ਹਰਾਮ ਛੱਡਣਾ ਫਰਜ਼ ਹੈ। ਜਦੋਂ ਚਾਰੇ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਦੇਗਾ, ਅੱਲਾ ਮਰਨ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੈਨੂੰ ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਦੀ ਪਹਿਲੀ ਕਿਸ਼ਤ ਅੱਲਾ ਤਾ ਫਰਮਾ ਦੇਣਗੇ। ਤੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਇੰਡੀਆ ਦੇ ਗਾਣੇ ਸੁਣਨੇ, ਉਹਦੀ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਅਬਦੁਲ ਰਹਿਮਾਨ ਸੁਦੈ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰ, ਸ਼ੁਰੈਮ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰ, ਤੇ ਜੇ ਕੁਝ ਨਹੀਂ ਸੁਣਨਾ ਤੇ ਮੇਰਾ ਮੁਹੰਮਦ ਹੁਸੈਨ ਸ਼ੇਖਪੁਰੀ ਸੁਣ ਲਿਆ ਕਰ। ਮਨ ਅਮਿਲ ਸਾਲਿਹਮ ਮਿਨ ਜ਼ਕਰਿਨ ਔ ਉਨਸਾ ਵਹੁਵਾ ਮੂਮਿਨ ਫਲਨੁਹਿਯਨਹੁ ਹਯਾਤਨ ਤੈਯਿਬਾ ਵਲਨਜ਼ਿਯਨਹੁਮ ਅਜਰਹੁਮ ਬਿਅਹਸਨਿ ਮਾ ਕਾਨੂ ਯਅਮਲੂਨ। ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਜਾਏ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਕੰਨਾਂ ਦਾ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਜਾਏ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਜਾਏ, ਅੱਲਾ ਪਾਕ ਨੂੰ ਇਮਾਨ ਦਾ ਸਾਇਕਾ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਮਾਨ ਦੀ ਮਿਠਾਸ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਜੰਨਤ ਦੀ ਖੁਸ਼ਬੂ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ, ਇਬਾਦਤ ਦੀ ਅਲਾ ਡਿਗਰੀ ਅਦਾ ਕਰਦੇ ਨੇ। ਸਿਰਫ ਮੇਰੇ 3 ਮਿੰਟ ਬਾਕੀ ਨੇ, ਆਖਰੀ ਬਾਤ ਜ਼ਰਾ ਗੌਰ ਫਰਮਾਉਣਾ। ਇੱਕ ਵਾਰ ਜ਼ਰਾ ਮਿਠਾਸ ਪੈਦਾ ਕਰੋ, ਹਾਂ ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ, ਨਾਰਾਜ਼ ਹੋ ਗਏ? ਜਨਾਬੇ ਮੁਹੰਮਦ ਸੱਲੱਲਾਹੁ ਅਲੈਹਿ ਵਸੱਲਮ ਨੇ ਫਰਮਾਇਆ, ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਜ਼ੁਬਾਨ ਦਾ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਜਾਏ, ਅੱਖਾਂ ਦਾ ਹਰਾਮ ਛੱਡ ਜਾਏ, ਕੰਨਾਂ ਦਾ ਹਰਾਮ, ਅਤੇ ਚੌਥੇ ਨੰਬਰ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਆਪਣੇ ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਹਰਾਮ ਨਹੀਂ ਜਾਣ ਦਿੰਦਾ, ਅੱਲਾ ਤਬਾਰਕ ਵਤਾਲਾ ਉਹਨੂੰ ਇਮਾਨ ਦੀ ਮਿਠਾਸ ਅਦਾ ਕਰ ਦਿੰਦੇ ਨੇ। ਔਰ ਮਿਲ ਕੇ ਬੋਲੋ, ਪੇਟ ਅੰਦਰ ਹਰਾਮ ਜਾਣ ਦੇਣਾ? ਹਰ ਦੂਸਰਾ ਤੀਸਰਾ ਬੰਦਾ ਹਰਾਮ ਅੰਦਰ ਮੁਲਵਸ, ਸੂਦ ਖਾਨੇ। ਉਲਮਾ ਦੀ ਜਮਾਤ ਬੈਠੀ ਹੈ, ਪੁੱਛ, ਸੂਦ ਨਾਲੋਂ ਸੂਰ ਖਾ ਲਿਆ ਛੋਟਾ ਗੁਨਾਹੀ, ਸੂਰ ਖਾਨੇ ਤੇ ਹਰਾਮ ਖਾਨੇ, ਸੂਦ ਖਾਨੇ ਹਰਾਮ ਵੀ ਖਾਨੇ, ਤੇ ਅਰਸ਼ ਵਾਲੇ ਰੱਬ ਨਾਲ ਤੇ ਮਦੀਨੇ ਵਾਲੇ ਨਬੀ ਪਾਕ ਨਾਲ ਜੰਗ ਵੀ ਲੜਨਾ। ਮੈਂ ਤਲਬਾ ਬੜੇ ਦੁੱਖ ਨਾਲ ਬਾਤ ਦੱਸਣਾ, ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸੱਚਾ ਸੁੱਚਾ ਕੀਤਾ, ਇਹਨੇ ਬੈਂਕ 'ਚ 20 ਲੱਖ ਰੁਪਇਆ ਧਰਿਆ, ਸੂਦ ਆਉਂਦਾ ਤੇ ਘਰ ਦਾ ਸਾਰਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਚੱਲਦਾ, ਬੀਮਾ ਪਾਲਿਸੀ ਦੀ ਐਲੇ ਹਦੀਸ, ਇੰਸ਼ੋਰੈਂਸ ਦੀ ਐਲੇ ਹਦੀਸ, ਅਦਾਲਤਾਂ ਅੰਦਰ ਰਿਸ਼ਵਤ ਲਵੇ ਤੇ ਐਲੇ ਹਦੀਸ। ਰੱਬ ਦਾ ਵਾਸਤਾ ਦੇ ਕੇ ਕਹਿੰਦਾ, ਬੇਟਾ ਤੈਨੂੰ ਮਹੀਨੇ ਦਾ 8000 ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ, 12000 ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ, 16000 ਮੁਬਾਰਕ ਹੋਏ। ਸਾਨੂੰ ਉੱਚੀ ਬੋਲੋ, ਹਰਾਮ ਦੇ ਚਰਗੇ ਮਰਗੇ ਚਾਹੀਦੇ? ਸਾਰੇ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇ, ਹਰਾਮ ਦੇ ਚਰਗੇ ਮਰਗੇ ਚਾਹੀਦੇ? ਰਿਜ਼ਕੇ ਹਲਾਲ ਕਮਾਨਾ, ਕਦ ਦਿਹਾੜੀ ਕਰਨਾ, ਮਜ਼ਦੂਰੀ ਕਰਨਾ, ਮੁਲਾਜ਼ਮਤ ਕਰਨਾ। ਆਖਰੀ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣ ਲਓ, ਆਖਰੀ ਮਿੰਟ, ਆਖਰੀ ਬਾਤਾਂ, ਅਗਰ ਤੂੰ ਚਾਹੁੰਦਾ ਅੱਲਾ ਤੈਨੂੰ ਇਮਾਨ ਦੀ ਮਿਠਾਸ ਦੇ, ਹਲਾਲ ਕਮਾਇਆ ਕਰ, ਹਲਾਲ ਖਾਇਆ ਕਰ, ਹਲਾਲ ਖਾਣਾ ਤੇ ਕਰੋ ਬਾਅਦ ਜਦੋਂ ਪੈਰ ਚੁੱਕਣਾ।
जमीन भी सुभान अल्लाह कहिंदी है ते रहमत दे भी फरिश्ते तेरे ते सलामतियां नाजल करदे ने ते जिहड़ा हराम खोर है जमीन दियां लानतां आसमान दियां लानतां और मैं पूरे पाकिस्तान अंदर डंके दी चोट बरबलाए बात कर चुके हैं बार बार कर चुके हैं सूद खोर दी पराडो रिश्वत खोर दी पराडो हराम खान वाले दी पराडो एक हलाल खान वाले बंदे दे टुटे सैकल दे पाटे टायर दा भी मुकाबला कर सकदी हौली बोलियो कर सकदी अल्लाह इबादत दे लो जी हुण आखरी दुआ जे झूम जाए मेरा मजमा अल्लाह इबादत दे करीब कर दे ईमान दी मिठास तू नसीब कर दे इंज नहीं बे अल्लाह इबादत दे करीब कर दे ईमान दी मिठास तू नसीब कर दे साडे कोल एहो जै अमाल कोई ना आमिना दे लाल जिया लाल कोई ना क्यों जी इंशाल्लाह अल्लाह दी तौफीक नाल जुबान दा हराम दूसरा अख दा हराम तीसरा कन दा हराम चौथा इंशाल्लाह मुआशरे कोलों छड़वावांगे ना जी तुसी ते छड़िया इंशाल्लाह छड़वाओगे ना जी इंशाल्लाह इंशाल्लाह चार हराम इंशाल्लाह छड़वाओगे ना इंशाल्लाह हाथ खड़ा करो हाँ केड़ा केड़ा छड़वाएगा अद्धे बगैर बाहां तो आए हो आ चुको है इधर कैमरा मार याला जी ने कोनी इंज चुकी उन्हों कुछ ना दे हाँ चुके एक दुआ करा अल्लाह मैं तेरे दीन दा पहरेदार दुआ करना इन्हां नूं काबतुल्लाह दे तवाफ नसीब कर दे अल्लाह इन्हां नूं अरफात दी हाजरी नसीब कर दे आ चुक लो चंगे रहोगे अल्लाह मुज़दलिफा दी रात नसीब कर दे अल्लाह मिना दियां रातां नसीब कर दे हाथ थले करो अल्लाह मरन तो पहले पहले जन्नत दी खुशबू नसीब कर दे जो कुछ लिखिया बेच नसीब साडे ओही तू लैना ओही मैं लैना चौधरी तेरिया मेरिया आकड़ा किस घरे तू भी टै पैना तो मैं भी टै पैना सदा आया तो बुकला मार टुरना ना कुछ तू लैना ना कुछ मैं लैना जो गुजरेगी सो जान अपनी ते ओही तू सहना ओही मैं सहना मेरा तेरा मुसाफरा की झगड़ा ना तू रहना इको यारी कल्ले रब वाली बाकी यारियां सब खवारियां ने जिन्हां रब दियां यारियां छड़ दित्तियां उन्हें जितियां बाजियां भी जे अगली हयाती दा सामान कीता बड़ा अपने उपर तो एहसान कीता बदा नू नहीं अनेको कारा नू मिलनी नबी पाक दे ताबे दारा नू मिलनी सुभान रब्बिका रब्बिल इज्जत अम्मा यासिफून व सलामुन अलल मुरसलीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।